हेलो दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे ये एक चीज एक बार लेने से अस्थमा, सर्दी, खांसी, फेफड़ों में इन्फेक्शन और लीवर की खराबी दूर हो जाएगी। दोस्तों, आज हम जिस औषधि की बात कर रहे हैं वो है बड़ी इलायची यानी काली इलायची के फायदे। दोस्तों, बड़ी या काली इलायची खाने के बहुत ही फायदे हैं। भारत में हजारों सालों से इलायची का उपयोग मसालों के रूप में किया जाता है। इलायची दो प्रकार की होती है, एक छोटी और दूसरी बड़ी। छोटी इलायची मीठे पकवानों का स्वाद बढ़ाने का काम करती है, वहीं बड़ी इलायची नमकीन पकवानों के स्वाद को दुगना कर देती है। बड़ी इलायची को काली इलायची, भूरी इलायची, लाल इलायची, नेपाली इलायची या बंगाली इलायची भी कहा जाता है। इसके बहुत ही ज्यादा फायदे होते हैं। इसके बीजों से कपूर जैसी सुगंध आती है। दोस्तों, आयुर्वेद और यूनानी उपचार में इसके बीजों का बहुत ही प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, बड़ी इलायची खास करके साउथ इंडिया में केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु में ज्यादा उगाई जाती है। भारत में पैदा की जाने वाली ये बड़ी इलायची सिर्फ एक मसाला भर नहीं है, बल्कि इसके औषधीय गुण भी हमें बहुत सारे मिलते हैं। इसके इन्हीं गुणों के कारण इसे मसालों की रानी भी कहा जाता है। इसको सेवन करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि जैसे छोटी या हरी इलायची खाते हैं वैसे ही इसको खाया जाए या फिर इसका चूर्ण शहद में मिलाकर इसका सेवन किया जाए। तो चलिए आपको बताते हैं कि बड़ी इलायची से आपको क्या क्या फायदे मिलेंगे। दोस्तों, इसके फायदे जानकर आप भी हैरान हो जाओगे, क्योंकि इसके इतने सारे फायदे होते हैं आपने कभी सुना भी नहीं होगा। तो चलिए आपको बताते हैं इसके फायदों के बारे में। दोस्तों, अगर आप बड़ी इलायची का सेवन करते हैं तो कभी भी आपको सांस की बीमारी नहीं होगी। अगर आपको अस्थमा है, लंग में कोई भी इन्फेक्शन है, तो बड़ी इलायची का सेवन करने से ये इन्फेक्शन आपको ठीक हो जाएगा। सर्दी खांसी में भी इसको खाने से आप हमेशा फिट रहेंगे। दोस्तों, आपकी बॉडी से खराब और जहरीली चीजों को निकालकर बाहर करने में ये आपकी मदद करती है। ये बड़ी इलायची बड़ी ही कमाल की होती है। बॉडी में यूं तो कई प्रकार कुछ पदार्थ जमा हो जाते हैं, जिसे निकाल बाहर करना बहुत ही जरूरी हो जाता है। ऐसे में बड़ी इलायची आपके लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होती है, क्योंकि अगर आप बड़ी इलायची का सेवन करते हैं तो आपके खराब पदार्थ शरीर से बाहर निकल जाते हैं और आपके शरीर में कोई भी बीमारी पनपने नहीं पाती। अक्सर कुछ लोगों के मुंह से बदबू आने की शिकायत रहती है। उन्हें इस समस्या से राहत पाने के लिए बड़ी इलायची को चबाना चाहिए। ये न सिर्फ मुंह की बदबू या यूं कहें गंदी स्मेल को दूर करने का काम करती है, बल्कि मुंह के अंदर होने वाले कोई भी इन्फेक्शन या फिर घावों को भी ये ठीक कर देती है। दोस्तों, क्या आपके सिर में हमेशा दर्द रहता है तो आप बड़ी इलायची के ऑयल से अपने सिर की मसाज कराएं तो आपको तुरंत असर दिखेगा। आपके सिर का दर्द जल्दी ही ठीक हो जाएगा अगर आप ऐसा करते हैं। बड़ी इलायची से कैंसर जैसी बड़ी बीमारियों को भी दूर किया जा सकता है। बड़ी इलायची सिर्फ नाम में ही नहीं बल्कि गुणों में भी बड़ी होती है। बड़ी इलायची को खाना शुरू कर दें ताकि आप हमेशा हेल्दी और खुश रहें। दोस्तों, इससे आपका पाचन तंत्र भी दुरुस्त रहता है। दोस्तों, बड़ी इलायची के सेवन से आपका पाचन तंत्र ठीक से काम करता है। इसका शरीर के हजमे पर बहुत ही अच्छा असर होता है। इसके सेवन से एसिडिटी की समस्या से छुटकारा मिलता है। इसके नियमित सेवन से गैस्ट्रिक अल्सर और दूसरी पाचन संबंधी बीमारियों का खतरा काफी कम हो जाता है। दोस्तों, अगर आपको फेफड़ों से संबंधित कोई भी बीमारी है तो ये उसमें भी आपकी मदद करेगी। बड़ी इलायची दमा के रोगियों और सांस संबंधी बीमारियों से जूझ रहे लोगों के लिए खास करके फायदा करती है। इसके नियमित सेवन से अस्थमा, कुकुर खांसी, फेफड़ों का सिकुड़ना, फेफड़ों की सूजन और टीबी यानी तपेदिक आदि रोगों में छुटकारा पाया जा सकता है। गुर्दे की बीमारी भी इससे दूर हो जाती है। बड़ी इलायची को यूरिनरी हेल्थ के लिए अच्छा माना जाता है। ये एक बेहतरीन औषधि के रूप में काम करता है। इसके सेवन से न सिर्फ यूरिनेशन सही रहता है बल्कि किडनी से रिलेटेड बीमारियां भी दूर हो जाती हैं। ये दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट के रूप में भी काम करती है। बड़ी इलायची एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। इसमें दो तरह के एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, लेकिन खास तौर पर एंटी कैंसर एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। ये ब्रेस्ट, क्लॉन और
और ओवेरियन कैंसर को रोकता है। इससे कैंसर सेल का निर्माण और विकास रुक जाता है, इसलिए ये कैंसर में भी बेहद फायदेमंद है। बालों को भी आप इससे मजबूत कर सकते हैं। बड़ी इलायची के सेवन से बाल लंबे, घने, काले, मजबूत बन जाते हैं। इसमें मौजूद तत्वों के कारण बालों को पोषण मिलता है। बड़ी इलायची बालों को मजबूत बना देती है। दोस्तों, इससे जहरीले तत्वों को भी शरीर से बाहर निकाला जाता है। बड़ी इलायची एक बेहतरीन डिटॉक्स का काम करती है। ये शरीर से विषैले यानी जहरीले तत्वों को बाहर निकाल कर शरीर को सेहतमंद बनाती है। और दोस्तों, इससे आपका चेहरा भी ग्लोइंग हो जाता है। बड़ी इलायची के नियमित सेवन से स्किन चमकने लगती है। स्किन एलर्जी की समस्या में भी बड़ी इलायची अपने एंटीबैक्टीरियल गुणों के कारण नेचुरल रेमेडी की तरह काम करती है। दोस्तों, दर्द में भी ये रामबाण का काम करती है। बड़ी इलायची में दर्द को दूर करने की अनोखी क्षमता पाई जाती है। विशेषकर सिर दर्द में तो ये रामबाण का काम करती है। इससे तैयार किए जाने वाले खुशबूदार तेल का इस्तेमाल करने से सिर दर्द, टेंशन और थकान जैसी समस्याएं दूर हो जाती हैं। और दोस्तों, ये ब्लड प्रेशर के रोगियों के लिए भी फायदेमंद है। बड़ी इलायची दिल के मरीजों के लिए काफी फायदेमंद है। इससे ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में रहता है। अगर आप नियमित रूप से बड़ी इलायची का सेवन करेंगे तो आपका दिल हेल्दी रहेगा। ये खून के जमने की संभावना को भी काफी हद तक कम कर देता है। और दोस्तों, इसके सेवन से खून के प्रवाह को भी बेहतर बनाया जा सकता है। बड़ी इलायची में विटामिन सी और जरूरी खनिज भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसके नियमित सेवन से रक्त का प्रवाह बेहतर होता है और शरीर सेहतमंद बना रहता है। दोस्तों, दांतों की समस्या में भी ये रामबाण है। बड़ी इलायची के सेवन से दांतों और मसूड़ों के इन्फेक्शन से छुटकारा पाया जा सकता है। साथ ही सांसों की बदबू भी इससे दूर हो जाती है। और दोस्तों, ये आपकी इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ा देती है। बड़ी इलायची में एंटीसेप्टिक और एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं। इसमें 14 तरह के बैक्टीरिया को खत्म करने की शक्ति होती है। इसे खाने से बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन से बचाव होता है। दोस्तों, अगर आप बड़ी इलायची को पीसकर अपने मस्तिष्क पर लेप करें और बीजों को पीसकर सूंघे तो आपका सिर दर्द हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। बड़ी इलायची को पीसकर शहद मिलाकर किसी भी छाले पर लगा लें तो छाले ठीक हो जाते हैं। अगर आपके दांत में दर्द है तो बड़ी इलायची और लौंग के तेल को बराबर बराबर मात्रा में लेकर जहां आपका दर्द है दांत में वहां लगा लें, दर्द आपका ठीक हो जाएगा। यदि अधिक थूक या लार आती हो तो बड़ी इलायची और सुपारी को बराबर बराबर मात्रा में पीसकर 1 से 2 ग्राम की मात्रा में लेकर चूसते रहने से ये कष्ट भी आपका दूर हो जाएगा। यदि आपको दमे की शिकायत है तो 5 से 10 बूंद बड़ी इलायची तेल में मिश्री मिलाकर नियमित सेवन करने से आपका दमा ठीक हो जाएगा। और 2 ग्राम सौंफ के साथ बड़ी इलायची के 8 से 10 बीजों का सेवन करने से आपका जो डाइजेशन सिस्टम है वो ठीक से काम करेगा। 1 ग्राम बड़ी इलायची के बीजों का चूर्ण को 10 ग्राम बेलगिरी के साथ मिलाकर सुबह और शाम सेवन करने से दस्तों में लाभ होता है। अगर आपको दस्त है तो इस तरह से आप इसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, पिसी हुई राई और बड़ी इलायची का चूर्ण मिलाकर 2 से 3 ग्राम की मात्रा में नियमित सेवन करने से आपके लीवर से संबंधित कोई भी बीमारी हो वो ठीक हो जाएगी। 1 से 2 बड़ी इलायची के चूर्ण को दिन में 3 बार नियमित सेवन करने से आपके शरीर का कहीं पर भी दर्द हो वो ठीक हो जाएगा। दोस्तों, इतने सारे फायदे हमें इस इलायची से मिलते हैं तो हम इसका सेवन क्यों न आज से ही शुरू कर दें। दोस्तों, अगर आपको भी ये बीमारियां हैं तो आप इनमें बड़ी इलायची का सेवन कर सकते हैं और अपने लिए फायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना और साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकन है उसे भी दबा देना ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।